मौसम हो गया है ठंडा तो सोचा कुछ गरम गरम बनाया जाए। ऐसे में बेसन मिल्क की याद आई। बहुत ही यमी है, बहुत ही इजी है बनाने में। ये आपको विंटर्स में कोल्ड कफ से बचाएगा, आपको रीजेनरेट करेगा। आप इसे रात को पिएंगे तो बहुत ही अच्छी नींद आएगी। लेट्स सी द रेसिपी। मैंने एक कढ़ाई के अंदर मैंने आयरन की कढ़ाई ली है, आप पैन भी ले सकते हैं। आप उसके अंदर थोड़ा सा घी डालिए, उसे मेल्ट होने दीजिए। जब वो मेल्ट हो जाए तो हम उसके अंदर डालेंगे बेसन। 2 बड़े चम्मच आप बेसन डाल सकते हैं और उसे हमें कंटिन्यूसली इसे स्टर करना जब तक उसके अंदर एक अच्छा सा अरोमा ना हो जाए। हम इसे थोड़ा थोड़ा रोस्ट करेंगे। अब हम थोड़ा सा इसके अंदर मिल्क डालेंगे। 1 कप दूध मैं बना रही हूँ, अगर आप एक साथ डालेंगे तो उसके अंदर लम्स आ सकते हैं, इसलिए थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में 2 डालते रहिए और इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहिए ताकि उसके अंदर कोई भी लम्स ना बने। मैं इसके अंदर कुछ स्पाइसेस और हर्ब्स डालूंगी, जैसे कि हल्दी, काली मिर्च का पाउडर। फिर हम इसे मिक्स करेंगे। इसके बाद मैंने इसके अंदर ड्राई जिंजर पाउडर डाला है, अश्वगंधा का पाउडर डाला है। ये बहुत ही हेल्दी होता है। हम इसे मिक्स करेंगे। फिर थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर, थोड़ा सा नटमेग पाउडर डालेंगे, ये ऑप्शनल है। इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डाला है। आप चाहें तो कोई भी नेचुरल स्वीटनर डाल सकते हैं। मुझे मीठा दूध पसंद नहीं है, इसलिए मैंने नहीं डाला। आप चाहें तो हनी या जो भी आपको पसंद है, चीनी, आप कुछ भी डाल सकते हैं। फिर थोड़ा सा सैफरन स्टैंड्स डालिए। यहाँ पे मुझे लगा कि दूध थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा और दूध डाला और इसे मिक्स करा। ये इसकी कंसिस्टेंसी है जो मुझे अच्छी हुई है। आप चाहें तो साइड से मलाई को स्क्रैप भी कर सकते हैं। फिर एक सर्विंग ग्लास के अंदर मैंने इसे पोर करा और हम इसे गरम गरम ही एंजॉय करेंगे। ऊपर से थोड़े से आमंड्स और सैफरन स्ट्रैंड्स के साथ मैं इसे गार्निश करूँगी। एंजॉय।